वक्त से पहले कभी कुछ मिला नहीं, बिना मौसम के बाग में फूल खिला नहीं। सब्र रख ए बंदे, वो सब देख रहा है, उसकी मर्जी के बिना पत्ता भी हिला नहीं। तेरी घबराहट तुझे मंजिल से दूर ले जाएगी, तेरी खामोशी तुझे सुकून का रास्ता दिखाएगी। वो कान्हा है, सब जानता है तेरी पीड़ा, सही वक्त आने पर वो हर बाधा मिटाएगी। तेरा मन चंचल है, इसे धीर बना ले, सब्र के धागों से अपनी तकदीर बना ले। जो हो रहा है उसे होने दे प्रभु की इच्छा से, तू बस अपने अंतर मन में कृष्ण की तस्वीर बना ले। जब तूफान आए तो नाव छोड़नी नहीं चाहिए, मुश्किलों को देखकर राह मोड़नी नहीं चाहिए। धैर्य वो बीज है जो कड़वा है पर फल मीठा देगा, सच्ची श्रद्धा कभी किसी से तोड़नी नहीं चाहिए। खामोश रहना सीख, हर बात का जवाब जरूरी नहीं, वक्त बोलेगा तेरा शोर मचाना जरूरी नहीं। कृष्ण कहते हैं जो सब्र करना जानते हैं उनके लिए कोई भी मंजिल अब अधूरी नहीं। उतावलेपन में लिया फैसला अक्सर रुलाता है, धैर्य रखने वाला ही जीवन में सुख पाता है। ईश्वर की चक्की चलती जरूर धीमी है, पर वो पीसती इतना महीन है कि जीवन संवर जाता है। जो तेरा है वो तुझ तक चल कर आएगा, सब्र कर वो रास्ता खुद ढूंढ लाएगा। तू बस अपनी आंखों में उम्मीद की जोत जला, मेरा कन्हैया तेरा दामन खुशियों से भर जाएगा। अंधेरा गहरा है तो समझ सवेरा करीब है, सब्र का दामन थामना ही तेरा नसीब है। जो जल्दबाजी में हार मान लेते हैं वही लोग इस दुनिया में सबसे गरीब हैं। बीज को वृक्ष बनने में थोड़ा समय लगता है, घाव को भरने में भी थोड़ा समय लगता है। तू क्यों हार मान लेता है 2 दिन के दर्द से, किस्मत को बदलने में भी थोड़ा समय लगता है। शिकायतें कम और शुक्रियाता ज्यादा कर, सब्र रखने का खुद से एक वादा कर। कृष्ण की कृपा बरसेगी तुझ पर भी, तू बस अपनी श्रद्धा को और भी आधा कर। जल्दी का काम हमेशा शैतान का होता है, धैर्य रखने वाला इंसान भगवान का होता है। जो रुकना जानता है वही जीतना जानता है, ठहरा हुआ पानी ही सबसे गहरा होता है। नदी के किनारे बैठकर लहरों को गिनते रहो, सब्र की माला हर पल बस तुम बुनते रहो। जब वक्त तेरा आएगा तो दुनिया चुप होगी, तुम बस अभी चुपचाप माधव को सुनते रहो। कली से फूल बनने का भी एक विधान है, धैर्य ही तो सच्चे भक्त की पहचान है। जो बिना मांगे मिल जाए वो किस्मत है, जो सब्र के बाद मिले वो वरदान है। दुनिया शोर मचाएगी तुम्हें डराने के लिए, हालात जोर लगाएंगे तुम्हें झुकाने के लिए। तुम बस कृष्ण का हाथ थामे रहना, धैर्य ही काफ़ी है सबको हराने के लिए। प्रार्थना और सब्र कभी खाली नहीं जाते, ये वो मोती हैं जो कभी नाली में नहीं जाते। जिसने इंतज़ार करना सीख लिया ईश्वर के लिए, उसके दुखों के दिन फिर कभी लौट कर नहीं आते। चिंता चिता के समान है, इसे त्याग दे, धैर्य की मशाल से अपने मन को जगा दे। जो तेरा हक है वो कोई छीन नहीं सकता, तू बस अपनी कश्ती कृष्ण के भरोसे लगा दे। कभी कभी रुकना भी आगे बढ़ने का हिस्सा है, धैर्य रखना ही सफल लोगों का किस्सा है। सब्र वो सवारी है जो कभी गिरने नहीं देती, न अपनों के कदमों में और न गैरों की नज़रों में। धैर्य रखने वाले की हस्ती कभी मिटती नहीं, वो जिंदा रहता है सदियों तक लोगों की यादों में। इंतज़ार कड़वा है पर इसका फल बहुत मीठा है, धैर्य का पाठ ही तो गीता का असली सीखा है। जो परिस्थिति के अनुसार खुद को शांत रखता है, उसने जीवन जीने का असली हुनर सीखा है। जब मन में हलचल हो तो कृष्ण का नाम लो, धैर्य की उंगली पकड़कर थोड़ा विश्राम लो। दौड़ने से मंजिल नहीं मिलेगी बिना दिशा के, सब्र करो और अपनी आत्मा से काम लो। वक्त की रेत को हाथ से फिसलने दो, धैर्य की जोत को मन में जलने दो। जो तुम्हारा है वो तुम तक जरूर पहुंचेगा, बस ईश्वर की योजना को धीरे धीरे चलने दो। शिकायत करना छोड़ो, शुक्रगुजार बनो, सब्र की इस दुनिया के तुम पहरेदार बनो। धैर्य रखने वाले को ईश्वर खुद रास्ता दिखाते हैं, बस तुम अपने भरोसे में थोड़ा और वफादार बनो।
लहरों का काम है शोर मचाना और टकराना, किनारे का काम है सब्र के साथ वहीं रुक जाना। तू किनारा बन जा, हर मुश्किल टकरा कर लौट जाएगी, बस अपने मन को कृष्ण की भक्ति में लगाना। अंत में सब कुछ ठीक हो ही जाता है, धैर्य रखने वाला ही तो मुस्कुराता है। अगर अभी ठीक नहीं है तो ये अंत नहीं है, कृष्ण का वादा है, सब्र का फल जरूर आता है।